अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको कहवा बनाने का तरीका बताती हूँ, जो कि एक तो वेट लॉस करता है और दूसरा इससे गला भी ठीक होता है। इसके लिए मैंने लिया दालचीनी और लौंग, और ये लौंग हैं, और ये दालचीनी जो है ये पिसी हुई है। और इसके अलावा मैंने ग्रीन टी ली है, सौंफ और इलायची है ये, और वो ग्रीन टी है। तो चीनी लिया मैंने 2 चम्मच। तो ये सारी चीज़ें जब पानी उबल जाएगा उसमें डालनी है हमने। एक तो इससे वेट लॉस होता है और दूसरा इससे गला भी ठीक होता है। अगर आपने वेट लॉस करना है तो इसमें चीनी ऐड ना कीजिएगा, तो फिर इसमें आप शहद डालना, और अगर शहद भी ना हो तो बस चीनी के बगैर बनाइएगा। इसको 5 से 7 मिनट तक उबालिएगा आप। तो ये देखिए ये उबल रहा है। अगर दालचीनी पाउडर ना हो तो साबुत भी आप डाल सकते हैं। तो साबुत दालचीनी हो तो फिर थोड़ी ज़्यादा देर उबालना पड़ता है। कहवा हमारा तैयार हो चुका है। इसको कप में मैं डाल रही हूँ। देखिए कलर भी इसका अच्छे से आ गया है, और ये दवाई के तौर पे भी इस्तेमाल हो सकता है, और वेट लॉस के लिए भी, खांसी गला ख़राब और के लिए भी ये ठीक है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा।